वेलकम बैक टू माई चैनल। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो का आपने टाइटल देख के आपको मालूम पड़ गया होगा कि ये वीडियो किस बारे में होने वाली है। तो जी हाँ दोस्तों, मैं ये भी ट्रिक पहले बता चुका हूँ, मगर ये रिवाइंड करना चाहता हूँ आपके लिए और बताऊँगा थोड़ा और कुछ अच्छी सिंपल ट्रिक्स जिससे आप अपने बाइक के पार्ट सही कर लोगे। दोस्तों बिना देरी के लेट्स गेट स्टार्टेड। इस वीडियो में एक अच्छा लाइव वॉलपेपर, अच्छा फ्री क्लास कूल लाइव वॉलपेपर बताऊँगा, तो पूरा ही देखना वीडियो को, वो तो स्टार्टिंग में ही बता दूँगा। तो बिना देरी के लेट्स गेट स्टार्टेड। दोस्तों सामने देख रहे हैं, यही है वो वॉलपेपर जिसका मैं इस वीडियो में मेंशन करने वाला था। और सॉरी दोस्तों, ये ऐसा नहीं है ये वीडियो। ये आप देखेंगे मैं जहाँ जहाँ फिंगर अपना स्लाइड कर रहा हूँ वहाँ अनोखे वेरी अच्छे कूल कलर्स मिल रहे हैं। और इसमें मिलेंगे आपको इस वॉलपेपर के सेटिंग्स में बहुत अच्छे अच्छे सनलाइट, फ्यूजन, डायमेंशन, बहुत कुछ अच्छे इसके लुक्स के लिए वो वीडियो ऑप्शन मिल जाएंगे। देखिए कितना कूल लग रहा है ये देखिए कट करना ये फुल टू फुल एकदम कूल वॉलपेपर। जहाँ जहाँ मैं अपने फिंगर रिवॉल्व कर रहा हूँ तो वहाँ वहाँ इस ये पूरा बनते जा रहा है, अपना कलर अपने स्प्रेडिंग करते हैं, बहुत कूल लगता है। और इस ऐप का नाम है फ्लूइड सिम फ्री। आप इसको प्ले स्टोर पे जाके ले सकते हैं आराम से, ये प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। तो फ्लूइड सिम फ्री करके टाइप करोगे तो तुरंत मिल जाएगा। तो कमेंट में बताना कैसा वॉलपेपर कूल लगा या नहीं। तो दोस्तों तब तक के लिए आगे देखिए वीडियो। तो आ गए हम इस कलर्ड करिश्मा वाइजर बाइक पे। ये अपना कलर किए इसको कुछ दिन पहले ब्लैक थी, ब्लैक पे कुछ पेंट छूट गए। तो वो हालांकि उस वीडियो में अगली वीडियो में एक नया ब्लॉग बनाएंगे तो उसमें बता दूंगा मैं। तो फिलहाल तो ये करिश्मा बाइक आ गई है। ये वीडियो उनके लिए जिनके पास वाइजर बाइक है, जैसे RS 200 हो गई, करिश्मा ZMR हो गई, जिन बाइक में जिनमें बस वाइजर लगे होते हैं। तो कैसा वो वाइज़र अगर बाइक एक दो बार गिर गया बाइक कैसा, तो टूट जाते हैं कुछ वाइज़र, तो उससे आपका बाइक आवाज़ बहुत करता है। तो ये वीडियो अभी के लिए पूरा देखिए ये वीडियो। और छोटा सा एक सिंपल ट्रिक है, पैसा कुछ जो ट्रिक में लगेगा, और बस आपका पूरा बाइक एकदम नया जैसा, कुछ आवाज़ नहीं आएगा बाइक से आगे के पार्ट से। तो सबसे पहले करना क्या है कि आपको अपने बाइक में एक ऐसा स्टेबल पोजीशन वो ऑब्टेन करनी है जहाँ से जो आपको कुछ वो कहीं से तो फिक्स हो, और जो बिल्कुल चाहे टूटने के बाद भी हिले ना। जैसा ये इसका मीटर है हो गया, तो ये मीटर कैसा इधर दोस्तों देखिए, अगर आप इसको जिद से भी हिलाएंगे ना नहीं हिलेगा। तो जैसे कि ये स्टेबल पोजीशन आपको मिल जाएगी। जैसे पल्सर में भी शायद ये हिलता नहीं है, पल्सर को देखा नहीं है, लेकिन भी हिलाया था मैं तो उसका हिला नहीं था। भले वो बाइक फिक्स थी उसकी बात अलग है। तो जैसे देखिए इसको, अगर ये करिश्मा को देखेंगे ना, ज़्यादातर सबकी बाइक का ये मेन वाइज़र यहाँ से टूट जाता है। देखिए दोस्तों मेरे पे बहुत टूट गया, उससे ख़राब भी हो गया। क्या था, फेविक्विक मार के, अभी आइडिया तो पता नहीं थी मेरे को, तो फेविक्विक से काम चलाना पड़ रहा था। आइडिया मालूम थी लेकिन कोई वजह से आगे नहीं बढ़ पा रहे थे। तो फिलहाल आज कोशिश की थी जो आज सफल हो गया। तो फिर इसको करना क्या है आपको कि स्टेबल पोजीशन ढूंढ ली। जैसे देखिए इसको इधर अंदर कनेक्टेड रॉड है जो इसको हिलने देती नहीं है। तो आपको करना क्या है कि आपको आगे के वाइसर को इससे फिक्स कर देना एकदम से। तो कैसे फिक्स करेंगे आप कि एक 1.5 इंच का स्क्रू लेना है, जिप्सम स्क्रू। मैंने तो बताया आपको कैसे करना है इसको पिछले डिस्कवर की वीडियो में, तो आप जाके सर्च कर सकते हैं, और डिस्क्रिप्शन पे लिंक भी है इसकी। तो इसको पास करना है इधर से, ये है ना अपना मिरर, इधर से आगे मिरर से इधर देखिए दोस्तों, इधर तक आ गया है। आपको दिखेगा नहीं क्योंकि मैंने फिक्स कर दिया, देखिए शायद दिख रहा होगा। देखिए ये स्क्रू यहाँ से आया है और इसमें मीटर में फिक्स हो गया। जब दोस्तों ये मीटर को जैसे टच किया तो मेरा ये पूरा पार्ट जकड़ गया, टाइट हो गया। अपना ये पूरा वाइसर बाइक का टाइट हो गया। तो इससे क्या हुआ, तो वाइसर हिल नहीं रहा। तो एक तरीके का फिक्स हो गया दोस्तों। आप अगर आपका उस फिक्स करने के बाद दूसरा भी हिलता हो तो जाइए वापस दूसरी जगह भी सेम टू सेम रिपीटिशन वो करिए। ये बहुत आसानी से, मगर मेहनत तो लगेगी क्योंकि वो अंदर देखिए दोस्तों, दिख रहा होगा आपको, ये मैं जूम करता हूँ, दिखाई इधर से स्क्रू। तो स्क्रू डालने में बहुत थोड़ी सी मेहनत लगती है। तो अगर मेहनत से आपका बाइक सही नया हो गया, आवाज़ नहीं कर रहा है बिल्कुल। और ये तो जैसा हेडलाइट लगाना वो सब लगाना बहुत बुरा हो जाता है, उससे वो तो दिख के आ जाता है। और ये स्क्रू इतना छोटा सा है कि आपको दिख ही नहीं रहा है, दूर से भी देखेंगे तो बिल्कुल दिखेगा ही नहीं। तो कैसे होगी ट्रिक। और हाँ, इसका एक और, अगर आपका मेन वाइजर बाइक का अगर मेन स्क्रू से ही ख़राब हो गया, मेन फिक्सिंग से ही टूट गया पूरा वो, तो करना क्या है आपको कि इधर एक बोल्ट मार देनी है। जी हाँ दोस्तों, बोल्ट के लिए तो आपको थोड़ा सा खर्चा कराना पड़ेगा। तो किसी स्क्रू ड्राइवर या तो खुद से ही, अगर किसी अपने पहचान में कोई ड्रिल करके इसको पास करके इधर टाइट कर देना। जी हाँ दोस्तों, ये टाइट हो जाएगा एकदम से, बहुत बढ़िया टाइट हो जाएगा। और अगर आप मैं भी हिला के देखो, पूरा गाड़ी हिल जाता है हमारा, तो ये हिलता नहीं है। तो कैसा लगे ट्रिक बताना आगे से, इधर से अगर कुछ इसके बाद तो बिल्कुल वो हिलना सब बंद ही हो जाएगा आपका। अगर कुछ और बाई चांस थोड़ा एक स्क्रू में रिकमेंड और करूँगा, ये आप हेडलाइट की इधर सावधानी से हेडलाइट की इधर मार दीजिए,
यहाँ दोस्तों देख सकते हैं ये स्क्रू इधर भी मैंने मारा है, तो कैसे ये स्क्रू थोड़ा लाइट पे पकड़ लेता है और लाइट की कंसिस्टेंट लाइट की गैलरी को हिलाता नहीं है। तो यही मैं तो एक सिंपल ट्रिक थी कि आपको बताना था। तो ऐसे कुछ नहीं ज़रूरत कि इधर वो मारना है, मगर वाइजर बाइक के टॉप इधर फिक्स जहाँ मतलब कुछ हिले ना वहाँ से मारना ज़रूरी है। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके बताना हमें, मतलब कमेंट बॉक्स में, और बताना ये नई करिश्मा का मतलब कलर कैसा है। अभी तो ये फुल मेटेलिक हो गया कलर, और ये मतलब इसके खर्चे भी बताऊंगा कितना खर्चा आया। तो बताइएगा ये मेटेलिक कलर कैसे दिख रहा है इस करिश्मा पे, और आने वाले वीडियो में हम बात करेंगे कुछ और नई ट्रिक्स के बारे में। तो दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।